अंदर 3 तारे ही मिलेंगी। लेकिन हम लोग 3 तारे क्यों नहीं निकालते? क्योंकि दोस्तों हम लोगों को लगता है डर, कहीं इसका कनेक्शन हमसे गलत हो गया, यानी कि कॉमन हमसे अगर गलत बन गया तो इसका करंट जो न्यूट्रल और फेस है वो स्टार्टिंग के ऊपर पहुंच जाएगा, और स्टार्टिंग पर पहुंचने की वजह से लोड सारे स्टार्टिंग पे आ जाएगा, जिसके अंदर टर्नें कम होती हैं, जिसकी वजह से दोस्तों हमारी स्टार्टिंग की कॉइल फूक जाएगी। रनिंग फूक जाए तो एक बार के लिए स्टार्टिंग बचा करके हम थोड़ा कम में काम चला लेंगे, लेकिन स्टार्टिंग फूक जाए तो सारी मोटर का सत्यानाश। इसलिए इस डर के मारे कोई भी 3 तारों वाला कनेक्शन अपने पंखों के अंदर नहीं करता है। लेकिन दोस्तों आज मैं आप लोगों को बहुत बारीकी से बताने जा रहा हूं, जिसके अंदर दोस्तों आप ध्यान से अगर समझेंगे तो आप भी अपने पंखे के अंदर 3 तारों से कनेक्शन बहुत आसानी से कर सकते हैं, और आपको यह पता चल पाएगा कि आप कौन सा तार पकड़ेंगे